हेलो नमस्कार दोस्तों। एक बार फिर से स्वागत आप सभी का एक और न्यू वीडियो में। तो दोस्तों ये अपनी वैगनार के सीरीज़ है जो आप ये देख पा रहे होंगे। तो दोस्तों इसके अंदर में प्रॉब्लम क्या आई है कि जो अपनी ये एसी की जो अपना ब्लोअर फैन है, मोटर है, इसमें मतलब कि बहुत ज़्यादा आवाज़ भी हो गई थी। ठीक है, आवाज़ के साथ में एक वाइब्रेशन भी होने लग गई थी। और मेन चीज़ ये है कि दोस्तों ये 1 नंबर 2 नंबर फ़ैन पे कूलिंग बिल्कुल नहीं दे पा रही थी। मतलब कि चल रही थी, लेकिन जो इसकी स्पीड है वो बहुत ज़्यादा लो थी। मतलब कि 1 नंबर पे तो आप महसूस भी नहीं करोगे कि जैसे हमने एसी ऑन की हुई है, तो आपको भी नहीं लगेगा जैसे बैठे हो गाड़ी में किसी को, तो ऐसा फील ही नहीं होगा कि हमने एसी ऑन कर रखी। मतलब बहुत ही ज़्यादा स्लो स्पीड थी, जो एक एक्चुअल स्पीड होती है उससे। और साथ में इसके अंदर में बहुत ज़्यादा मतलब आवाज़ हो गई थी। अभी दोस्तों इसके अंदर में प्रॉब्लम क्या आई थी कि अभी इसको हमने खोला था। ठीक है, ये इसका बैक कवर आता है। ठीक है, और आगे का ये जो आप मोटर देख पा रहे होंगे, तो ये ब्लोअर फैन। तो दोस्तों इसके ऊपर क्या था कि अभी इसके अंदर में धुआं से भी होने लग गई थी। ठीक है, तो ये धुआं देने लग गई थी। तो मतलब ये जो मोटर होती है ये नॉट रिपेयर मोटर होती है। मतलब इनको हम रिपेयर नहीं कर सकते हैं। ठीक है, और ये जो आप लॉकिंग सिस्टम देख पा रहे होंगे, ये जब मतलब इनको मतलब वो अनलॉक ये तब होंगे जब इनको हम बिल्कुल जो टेढ़े टेढ़े इनको हम सुधा करेंगे। और मतलब ये एक कोई वाजिब चीज़ नहीं है। कंपनी ये बोलती है कि जब भी कोई ऐसा कोई फॉल्ट आए, मोटर ख़राब हो जाए, मोटर में फॉल्ट आए, मतलब फूकी नहीं है, वर्किंग पोजीशन में है। लेकिन जो अब इसकी प्ले तो कर जा भी सकती है, मतलब चाहें तो प्ले तो मतलब का सॉल्यूशन है। लेकिन दोस्तों इसके अंदर जो मेन प्रॉब्लम थी, जो इसकी स्पीड बहुत ज़्यादा स्लो हो गई थी। ये कुछ चीज़ें जो ऐसी कंडीशन होती है तो इसमें मोटर डैमेज ही हो जाती है। और साथ में जैसे धुआं आया, मैंने बताया आपको, तो ऐसी स्थिति में मोटर मतलब कि ये कोई काम की नहीं है। ठीक है, मतलब कि ये वेस्ट ही समझो कि ये ख़राब हो गई है। इसका अभी कोई वो वाली बात नहीं है। तो दोस्तों अब हम ये नई मोटर परचेज करके लेके आए, ये आप देख पा रहे होंगे। ठीक है, तो ये मारुति जेन्युइन पार्ट की ही हमने खरीदी है, जो आप ये देख पा रहे होंगे। ये बिल्कुल नया पीस है। तो इसको हम इंस्टॉल करेंगे। ये यहाँ पे ये जो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे लगती है, और ये इसका पावर सॉकेट है। ठीक है, ये जो अपना एसी का फिल्टर होता है इसके नीचे ही होती है, पीछे की साइड में। ठीक है दोस्तों, तो ये है। तो मतलब इसको रिपेयर करवाने का कोई फ़ायदा नहीं है। ठीक है, हमने कई जगह मार्केट में पूछा तो रिपेयर नहीं होती है मोटर। ठीक है, ये मतलब नोट रिपेयर के लिए होती है, तो ये हमें नई खरीदनी पड़ती है। तो अब हमने इसको नया परचेज़ किया है मोटर को, आप ये देख पा रहे होंगे। तो दोस्तों बात करें एमआरपी की, तो ये जेन्युइन पार्ट की ही मोटर है, ओरिजिनल मोटर है। ठीक है, तो दोस्तों ये हमें 2100 रुपये की अभी हमें मिली है। 2100 रुपये की हमने इसको ख़रीदा है। ठीक है, तो इसको हम यहाँ पे इंस्टॉल करवा लेंगे। और जो भी एक्स्ट्रा नॉइज़ प्रॉब्लम थी, ठीक है, या धड़पड़ की जो भी आवाज़ फैन के साथ में आती थी, वो मतलब कि ज़्यादा तेज़ आवाज़ तो जब थी जब फैन स्पीड को हम 2 से अबाउ चलाएं, 2 पे भी था, 3-4 पे जब हम चलाते हैं तो एक अलग ही आवाज़ हो जाती थी, गाड़ी दबने लग जाती थी। तो मतलब वो दबना तो एक एसी कंप्रेसर वाली अलग चीज़ है। बाकी जो एक अलग से आवाज़ जो बढ़ने लग जाती है, तो उसका सॉल्यूशन यही है कि ये बहुत ज़्यादा कॉस्टली आइटम भी नहीं है, तो आप इसको आराम से परचेज़ कर सकते हैं। ठीक है, और ऐसी कोई प्रॉब्लम आपके भी साथ हो तो आप कोशिश करें नया ही जेन्युइन पार्ट का। अब ये एमजीपी का पार्ट है। ठीक है, मारुति का ही है ये। तो आप कोशिश करें कि जो भी मतलब कि पार्ट चेंज करवाएं वो ओरिजिनल ही चेंज करवाएं। ठीक है, और ये है, ये नोट रिपेयर है।
इसको कोई रिपेयर नहीं करवा सकते हम, ठीक है। तो ये हमने इसको ख़रीद लिया है, अब हम इसको यहाँ पे इंस्टॉल कर देंगे, ठीक है। तो दोस्तों कैसी लगी आप लोगों को वीडियो, प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू।